वेलकम टू कथी कहिए हेलो सान साहब देखियो ये लास्ट खांसी से कि बोकरा है बोका ये लास्ट बोका से खांसी से जे और में टेस्ट कहे छे एकरा अहाँ सब वीडियो देखो और आब 2081 साल 3 महीना 10 गते अखाड़ के जे जवन मुखिया लड़का के मूड़न छे तीनों भाई के मिल के जो कल के लड़का के मूड़न बहुत खुशी के बात है। और आब कहाँ सब निमंत्रण भेल आब भोज खाए ला जगह पार्टी कहे छे है ना। कहे